आगे देखना यार, ये 3 बस और ये सारी इकट्ठी जुड़ गई हैं। भाई साहब बच गई, सारी बच गई गाड़ियां। आगे जाने की जगह ही नहीं है कहीं भी, ना पीछे जा सकते हैं ना आगे जा सकते हैं। देख बिल्कुल चिपका के चला रहे, देख ब्रेक मारते स्लाइड करी उसकी गाड़ी ने, पूरा मानता नहीं है बिल्कुल भी। भाई यहाँ बताओ ना, बिल्कुल नीचे बर्फ का स्लश हो रखा है, सारे जूतों में पानी चला गया है। और भाई मतलब यहाँ बाहर खड़े हो रहा ना, बुरे हाल। बहुत ठंड है भाई, बहुत ज्यादा ठंड है। मतलब जहाँ -8 में भी रुके, -10 तक गया था वहाँ टेम्परेचर, और यहाँ इतनी तेज हवा चल रही है, और ये भी -6 है यहाँ पर टेम्परेचर इस टाइम। हाथ जम रहे हैं भाई, गाड़ी में बैठते हैं बिल्कुल। भाई अभी मैसेज आया कि अगले 24 घंटों में लाहौल स्पीति में हिमस्खलन होने की संभावना है, तो भाई सही टाइम पे निकले अपन, वरना लग जाती है अपनी। और यहाँ तो यार अटल टनल के इधर भी जाम लग गया। देखो यार आगे कितना लंबा जाम लगा हुआ है, और वो भी अटल टनल के अंदर। भाई अच्छा खासा जाम लगा हुआ है। टाइम देखना, लगभग 8 बज चुके हैं, हमें 2.5 घंटे हो गए इस टनल में खड़े हुए, और धीरे धीरे करते करते अपन इसके एंड तक पहुंचे हैं। और एंड में भी सीन ऐसा है कि इतनी ज़्यादा स्नो पड़ी है कि बहुत धीरे, मतलब 1-1, 2-2 गाड़ी करके छोड़ रहे हैं, ऐसे नहीं कि सारी गाड़ियाँ इकट्ठी जा रही हैं, क्योंकि स्लिपरी रोड है बहुत ज़्यादा। बाहर निकलने को मना कर रहे हैं। और पीछे भी यार इतना लंबा जाम लगा पड़ा है, जहां तक नजर जा रही है जाम ही जाम है पीछे तक। और इतनी गाड़ियों के होने की वजह से क्या हो गया है, धुआं। स्नोफॉल देखना कितनी ज्यादा है, इतना स्लिपरी हो गया ना ये नीचे, देखना पैर बिल्कुल स्लिप कर रहा है यहाँ पर, तो गाड़ी तो भाई स्लिप करेगी बहुत बहुत बहुत। ब्लैक है, इसी फ्लश ही बन गया बिल्कुल। यहाँ पैर रख के जाना भी, ये ना खुलता जल्दी। भाई खतरनाक काम हो रखा है, बहुत बहुत रिस्की काम। हालत देखो, पूरा बर्फ से भरा पड़ा हूं मैं अभी, क्योंकि बर्फ रुकी नहीं रही, पड़ी जा रही है, पड़ी जा रही है। आगे जाने की जगह ही नहीं है कहीं भी, ना पीछे जा सकते हैं ना आगे जा सकते हैं, और बिल्कुल अंधेरा, गुप्त अंधेरा इस टाइम। जाओ भैया आप जाओ, 4x4 जिंदाबाद, 4x4 जिंदाबाद। रोहन भाई 4x4 निकाल सकते हैं इधर से, तो कुछ ऐसा है यार अटल टनल के पास हाल। टनल के अंदर तो बहुत सफोकेशन है भाई, धुआं ही धुआं है, आंखें जलनी शुरू हो रही हैं, सांस भी नहीं आ रही और आंखें भी जल रही हैं टनल के अंदर तो। भाई एक्सट्रीम, बहुत एक्सट्रीम है भाई। अब तो लाइट भी चलेगी टनल की, और रास्ते में लगभग यार ये 3-3, 4-4 इंच की बर्फ पड़ी हुई है। और ये तो चलो फिर भी बहुत भुरभुरी सी है जहाँ मैं खड़ा हूँ, जहाँ ये गाड़ियाँ चल रही है ना, यहाँ वाकई पैदल चलना भी मुश्किल हो रहा है, इतनी स्लिप मार रही है। खतरनाक सिचुएशन है भाई। ये तो चलो अपनी शुक्र है 4x4 गाड़ियाँ हैं, वरना तो 4x2 की तो लंका लग जाए। और पुलिस वाले भी बेचारे यार लगे पड़े हैं कि किसी तरह से जो है सॉर्ट आउट हो जाए ये सिचुएशन, बट लगता नहीं है जल्दी होने वाली है।
यहाँ देखना पुलिस की गाड़ी भी नहीं चढ़ पा रही है, ये भी स्लिप मार रही है। देखना यार इतनी चिकनी हो चुकी है, देखना मतलब थोड़ा सा ग्रिप जाते ही जो है पैर फिसल रहा है। अब वो अटल टनल से लेकर इस जो ये गेट बना हुआ है यहाँ तक जाम है, और इससे आगे जो है फिलहाल एक एक करके गाड़ी छोड़ रहे हैं। जाम तो ये नीचे तक जाएगा, इवन मनाली तक ये जाम रहेगा, क्योंकि सोलांग वैली के पास ही बहुत ज़्यादा जाम लगता है। ये टायर स्किड कर रहे हैं, और इसी चक्कर में यार एक्सीडेंट्स बहुत ज़्यादा होते हैं। पीछे 2-3 लाइन बनी हुई है और ये मर्ज हो रही है एक लाइन में, और ये आगे जाके काफ़ी लंबा जाम है भाई, बहुत ज़्यादा लंबा। ये देखना ट्रैक्शन ही नहीं पकड़ रही गाड़ी, ये दिक्कत है 4x2 गाड़ी की। और वही ये ज़्यादा अगर स्पीड पकड़ोगे एकदम से इधर उधर जाती है गाड़ी, और आगे तो ज़्यादा मतलब 5-6 इंच की बर्फ़ है। तो देखते हैं आगे तक कहाँ तक जाम जा रहा है। जाम तो यार पूरा आगे तक है, पूरा नीचे तक। और खैर जिस स्पीड से गाड़ियाँ चल रही है ना, मैं तो कहता अगर पैदल भी जाऊँगा ना जल्दी पहुँचूंगा क्योंकि खिसक ही नहीं रही गाड़ी यार, क्योंकि ऊपर से नीचे एक एक करके जा रहे हैं। भाई इससे एक्सट्रीम कुछ नहीं हो सकता यार, वाकई में इससे एक्सट्रीम कुछ नहीं हो सकता यार। दिन में मैं सोच रहा था कि मैं यार अपनी एक्सयूवी क्यों नहीं लेके आया, क्योंकि एक्सट्रीम तो कुछ हुआ ही नहीं था कि 4x2 है, कहीं भी जरूरत मतलब 4x4 यार ठंड इतनी है बोला नहीं जा रहा। तो बट मैंने यही सोचा था कि यार अभी तक कहीं भी 4x4 लगाने की अपने को ज़रूरत कहीं नहीं पड़ी, तो मैं अगर अपनी एक्सयूवी लेता 4x2 वो भी आराम से चली जाती है हर जगह। बट अब जो सिचुएशन है ना, अब जाके लग रहा है भाई अच्छा किया नहीं लाया, क्योंकि 4x2 का भाई आगे हालत ख़राब ही हो रही है, क्योंकि यार वो स्किड कर रहे हैं टायर, और अपने पास 4x4 है। बस ये एडवांटेज है, अपन साइडों में से कोशिश करेंगे कहीं जहाँ से जगह मिली, जहाँ से थोड़ा जल्दी जा सकते हैं निकलने की कोशिश करेंगे। और ये अपनी विक्रम सर की गाड़ी, तो धीरे धीरे हम चल रहे हैं। विक्रम सर कैसा लग रहा है? अभी तक हम सोच रहे हैं एक्सट्रीम तो कुछ हुआ नहीं, जाते जाते 4x4 की, हाँ अभी तक 4x4 का ही नहीं लगा था, देखो लगा ही लिया था नहीं बट सच में यार ये एक्सट्रीम है भाई। अब थोड़ी सी कोशिश कर रहे हैं दाएं बाएं से कि 4x4 का थोड़ा सा फायदा लें। अब 4x2 तो सारी वहां लगी हुई है, अब एक ट्रेल पतली सी है, तो कोशिश करेंगे वहां से 4x4 अपनी गाड़ी लाने की। बढ़िया बढ़िया सर, आ जाओ। तो कुछ गाड़ियां तो कवर हुई अपनी। बिल्कुल चलो। और सुनो यार एक बार फिर से तेज हो गई है अपनी, एक स्कॉर्पियो जो है वो तो आगे चली गई है, 2 गाड़ियां अपनी ना पीछे यही लाइन में फंसी हुई है, तो कोशिश कर रहे हैं उनको भी निकलवाने की, क्योंकि थोड़ा गैप है, बस इसको कवर करके हम थोड़ा सा खिसकाएंगे गाड़ियों को ताकि वो निकल पाए इस रास्ते। बहुत तेज हो गई है यार। पता वही बात है, हम 4x4 गाड़ी लेते हैं, हम यही सोचते हैं कि यार क्या जरूरत है, हमने ऑफ रोडिंग तो करनी नहीं है। बट सच बता रहा हूँ यार, आज मेरे को फील हुआ, आज रियलाइज हुआ ये चीज़ कि 4x4 का पैसा एक बार लगाते जरूर हो, चाहे साल में एक बार ही सही, लेकिन ऐसी सिचुएशन में जब फंसते हो ना यार, वो 4x4 का पैसा पूरा वसूल जाता है। अब ये जाखड़ भाई की एंडेवर भी है यार, इसको भी निकालने की कोशिश करेंगे, यहाँ से निकल जाए तो सारी गाड़ियाँ अपनी साथ साथ हो जाएंगी। एक गाड़ी ये
और तीसरी गाड़ी, सॉरी, ये तीनों गाड़ी अपनी साथ साथ पहुंच गई हैं अब तो। और ये भाई पहाड़ों की रानी, ये कैसे पीछे रहे तो 4x4 के साथ पहाड़ों की रानी भी फ्री। चलो बढ़िया। जूते ना मेरे बिल्कुल गीले हो चुके अंदर तक, बट स्टिल आई एम ट्राइंग माई बेस्ट कि ये एक्सपीरियंस जैसा मैं फील कर रहा हूँ मैं आप लोगों के साथ भी शेयर करूँ। भाई बहुत स्लश है, बिल्कुल भरा पड़ा हूँ मैं। सारे शूज सॉक सारी पानी पानी हो गई भाई, गीली। फक। चलो इस द्वार के पास तो पहुंचे, आगे बहुत लंबी खैर लाइन है, बट जितना आगे भाई बहुत बढ़िया है। आओ मेरे साथ साथ आ जाओ इस लेन में। आ रहे हैं, चलते चलो। 4x4 की अपनी लेन है। में रो, मेरी लेन में रो, परली लेन में बल्कि परमानेंट गाड़ी रुकी पड़ी है। हाँ जी भैया, फॉलो कर रहे हैं आपको, कर रहे हैं। बहुत अच्छा है। सामने से पुलिस वाले आ रहे हैं लठ लेके। भाई ये क्या गिरा रहे हैं कैंपर में से? उसमें से क्या गिरा रहे हैं नीचे? नमक, यूरिया और अच्छा, नमक, यूरिया नमक, ताकि वो ब्लैक आइस ना बने। पत्थर हो जाती है। क्या कह रहे हैं? तो यार अपन 4x4 का पूरा फायदा उठा रहे हैं, जहां से जगह मिल रही है। तो अपन तीनों गाड़ियां इकट्ठी चल रही हैं अपनी साथ साथ, और साइड से निकलने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि यार ये जाम तो ऐसा है, ये तो शायद सुबह तक भी ना खुले। वो देखो आगे वाली गाड़ी बहुत स्लिप कर रही है, देखो पैर। वो देखो रुक नहीं रही है बिल्कुल भी। वो स्लिप मार रही है। आप इससे दूरी बना के रखना। ये पूरी स्लिप मार रही है। हाँ, ग्रिप नहीं ले रही। पूरा काट रखे से, टायर भी तो पूरा ना काट रखा है। देखो आगे इसने पूरे ब्रेक ले रखे हैं। हाँ। पिछले वाले पहिए से हल्का हल्का चल रहा है, बस देख लो। ये आगे देखना यार, ये 3 बस और ये सारी इकट्ठी जुड़ बच गई गई हैं। भाई साहब, बच गई। सारी बच गई गाड़ियां। यही पर देखो यार, 4x4 ये बसें आपस में बच गई हुई हैं। ऑल्टो काम करती है। अरे यही होता है यार, स्लाइड करके। ये गाड़ी यहाँ से चली होगी खिसक के, क्योंकि यहाँ थोड़ी सी उतराई भी यार, और उस तरफ को ढलान भी है, तो सारी गाड़ियां इकट्ठी खिसक के भाई यहाँ जुड़ पे गई। ज्यादा तो जी यहाँ से अब उतराई शुरू हो रही है, और काफी स्टीप उतराई है। और ये को कई सारी गाड़ियां जो है साइड पे लगी हुई हैं। समझ आ रही कि खैर इन्होंने कि साइड में लगा दी, क्योंकि यार रिस्क नहीं लेने का। 4x4 हमारी तो। ओ लो जी, जब परमिशन ही मिलेगी फिर रोके क्यों? 4x4 जिंदाबाद। बिल्कुल चिपका रखी है इसके साथ। गलती कर रहे इधर से ओवरटेक करके आ जाओ आगे। ब्रेक मारते स्लाइड मारी है वो, देख लो। यार एक काम देखो यार, वो पीछे अच्छा 51 वाला वो भी पीछे ऐसे ही कर रहा था, और यो एक्सेंट वाला भी ऐसे कर रहा था। बिल्कुल चिपका के चला रहे, देख ब्रेक मारते स्लाइड करी उसकी गाड़ी ने पूरा। मानता नहीं है बिल्कुल भी। खैर भाई हम इस लेन में इसलिए, पुलिस वाला कहा जी आपकी 4x4 आता, आप इस लेन में से ले लो, कोई दिक्कत नहीं है। फिर भी दिक्कत नहीं है। थोड़ा ना गैप लेके चलो, आपकी स्लाइड कर रही है गाड़ी। ये बहुत रिस्की रोड है। मोड़ भी है, उतराई भी है, हाँ, मोड़ उतराई दोनों दोनों खतरनाक चीज है। ये गाड़ी मांग रही है अपनी जोर। मैं तो बिल्कुल आराम से 4x4 है, उन्होंने बोला साइड से निकाल लो। ऊपर पुलिस वाले जो थे, वो साइड हो हाँ गई। यहाँ से आई और स्लिप करके उधर चली गई। बस थोड़ी देर का और रहेगा मेरे ख्याल से, ही है आधा किलोमीटर और है बस। जिप्सी भाई, जिप्सी तो रेस्क्यू करके लाइए भाई, ये देखियो। इनको आदत भी है, लोकल है। बंदा ने बिठा ली, देखियो। लोकल है, इनको आदत भी है चलाने की ऐसे। ये देखो स्लाइड करके बिल्कुल साइड में जाके बजी है। और ये चंडीगढ़ यहाँ से 334 किलोमीटर पड़ा है अभी। सा ब्रेक मारते नो कैसे स्लिप करके गई है। तो जी टाइम हो गया लगभग 10:40, और हम अब जाके यार अटल क्रॉस करके मनाली पहुंचे। अब थोड़ा भूख लग गई थी, थोड़ा क्या काफ़ी सारी भूख लग गई थी, तो अभी यार यहाँ पिज़्ज़ा हट वगैरह खाएंगे और कॉफ़ी लेंगे, और फिर बढ़ेंगे अपने आगे के सफ़र के लिए। तो प्लान कुछ ऐसा ही है कि हम रात को ड्राइव कर लेंगे, क्योंकि यार खाली रोड मिलेगा मेन है, क्योंकि दिन में मनाली वाले रोड में बहुत ट्रैफिक होता है, स्पेशली ट्रक्स का। तो बस अभी खा पी के कॉफ़ी लेके भाग लेंगे मोहाली के लिए।
अब ऐसा था, पहले तो प्लान था कि हम चंडीगढ़ ड्राइव करेंगे, बट यार टनल से निकलते निकलते ना बहुत ज़्यादा थकावट हो गई थी, हिम्मत ही नहीं थी बिल्कुल ड्राइव करने की, क्योंकि यहाँ से चंडीगढ़ के लगभग 5 घंटे अभी और लग रहे थे। तो हमने मिल के फिर ये डिसाइड किया कि अभी रात जो है हम मनाली में ही काटेंगे और सुबह होते ही फिर हम जो है मोहाली या चंडीगढ़ के लिए निकलेंगे, और बाकी जो भाई हैं गुड़गांव से तो वो गुड़गांव के लिए निकलेंगे। तो भाई बस सच में बहुत थकावट हो रही है, आंखें फिर बिल्कुल बंद हो रही है, और ये तो चलो फिर कैब से मेरी हालत ख़राब होगी बालों की, बट एनीवेज बट अब सोएंगे। और अभी जो टाइम हो चुका है 12 बज चुके हैं, और बस यार अब सोते हैं। अब मेरे पास कुछ बोलने के लिए नहीं है, इतनी थकावट है। तो मिलते हैं सुबह। बाकी वीडियो अच्छी लगी तो डू गिव इट अ लाइक, और चैनल पे नहीं तो डू सब्सक्राइब। सो मिलते हैं नई वीडियो में। टिल देन गुड बाय, टेक केयर।